अब देखो चंपा मेरा कमाल कैसे सारा एक बार में बुझाता हूँ। देखा, अब जल्दी से मुझे दूसरा टास्क दो। सुन, तुझे एक ही चांस में इन सारे बॉल्स को गोल करना है, जल्दी से करके दिखा अब। टेंशन मत लो बाबू भैया, हम दोनों हैं ना। तभी तो बहुत उड़ रहा था, अब क्या हुआ? अभी करके दिखाता हूँ। यार अब मुझे कुछ करना पड़ेगा इस रामू सामू की जगह। वो देखो चंपा, वो क्या है? अरे जल्दी जल्दी करो, ये चुड़ैल की बच्ची देख लेगी। अबे साले, ये तूने कैसे कर दिया? पार्ट 2 देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।